बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आबिद अज़ीज़। आज बेकाना इंटरनेशनल लेबॉरेटरी जर्मनी की जिस होम्योपैथिक मेडिसिन को मैं डिस्क्राइब करूंगा उसको एपोप्लम यानी कि PK79 कहा जाता है। PK79 या एपोप्लम की कंपोजिशन में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है उसमें शामिल है ब्रायोनिया 3x, कोकस कैक्टाई 2x, ग्रैंडिलिया रोब 2x, गुआइकम 3x, फिलेंड्रियम 4x, फास्फोरस 6x, टार्टस टिबियाटस 4x और ओस्निया बारबटा 2x। मज़ीद डिटेल में जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। एपोप्लम यानी PK79 का इस्तेमाल हर तरह की खांसी और ब्रोंकाइटिस के सिरप के तौर पर किया जाता है। खुशक और बलगमी खांसी, हलक, सांस की नाली, फेफड़ों के परतों या फेफड़ों की सोजश की वजह से खांसी और काली खांसी। एपोप्लम बलगमी मवाद को पतला करता है, खराश को कम करता है, काली खांसी के तशन्नुज को रोकता है, बलगम के जमा होने से सांस की दिक्कत को ख़त्म करता है, निज़ाम तनफ़्फ़ुस में तवाज़न पैदा करता है। दमा और TB के मरीज़ों में खांसी के हमलों में भी नहायत मुफीद और मौसर साबित हुआ है। एपोप्लम यानी PK79 की खुराक का इस्तेमाल कुछ इस तरह से है कि बड़ों के लिए शदीद मर्ज़ में 1 चाय का चम्मच दिन में 3 से 7 मरतबा और बच्चों के लिए 1 चाय का चम्मच 3 से 5 मरतबा दिन में खाना खाने से पहले या बाद में वक्फा रख कर इस्तेमाल कर सकते हैं। आम खांसी में 3 से 4 मरतबा रोज़ाना 1 चम्मच इस्तेमाल किया जा सकता है। एपोप्लम यानी कि PK79 आपको बाज़ार से किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से बआसानी दस्तयाब हो सकता है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसी के साथ ही नेक्स्ट वीडियो तक आबिद अज़ीज़ को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।